फैक्ट नंबर 1, दुनिया में मनुष्य एक ऐसा प्राणी है जो सिर्फ पीठ के बल सोता है। फैक्ट नंबर 2, नील नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया के 85% पौधे समुद्र के अंदर पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 4, धरती पर 10 सेकंड में 100 बार बिजली गिरती है। फैक्ट नंबर 5, रिफ्लेक्सी दुनिया का सबसे बड़ा फूल है। फैक्ट नंबर 6, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश मौसिनराम मेघालय भारत में होती है। फैक्ट नंबर 7, फेयरलेस दुनिया का सबसे छोटा कीड़ा है। फैक्ट नंबर 8, सूरजमुखी का पौधा हमेशा सूरज की दिशा और झुका रहता है। फैक्ट नंबर 9, दुनिया का सबसे बड़ा जंगल इमेजिन है। फैक्ट नंबर 10, प्रकृति द्वारा बनाए गए सबसे कठोर और ठोस पदार्थ हीरा है।